السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أو كظلمات في بحر لج يغشاه موج من فوقه، موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. آج ہمارا یہ درس امثال القرآن کے حوالے سے 32ویں مثال ہے، اور سورہ نور کی 39 آیت اور 40 نمبر آیت، اس کے ہم نے دو حصے جو ہے وہ کیے ہیں. ایک حصہ پہلے اس کا درس کا گزر چکا ہے، آج اس کا دوسرا حصہ ہے. اس مثال میں اللہ رب العزت نے کافروں کے عمل کی، کہ کافروں کے اعمال کی اللہ تعالیٰ کے ہاں حیثیت کیا ہوگی، اور ان کی اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے کہ کس طرح ان کے اعمال جو ہیں جب وہ اللہ رب العزت کے ہاں پہنچیں گے تو ان کے اعمال سارے کے سارے ضائع کر دیے جائیں گے، اور وہ ضائع ہیں جب تک وہ کلمہ نہیں پڑھتے، اسلام قبول نہیں کرتے، اس وقت تک ان کے اعمال کسی کام کے نہیں. اچھا، آج دوسری مثال ہے اسی سے. ایک پہلی مثال جو ہے کافروں کے اعمال کی ہم نے وہ پڑھی تھی، والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیت یحسبه الظمآن ماء، ایک یہ مثال تھی. اور دوسری مثال ہے او کظلمات فی بحر لج یغشاہ موج من فوقہ، موج من فوقہ سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج یده لم یکد یراها. آج اسی آیت کی ہم آپ کے سامنے جو ہے اس کا ترجمہ مختصر تفسیر. دیکھیں، ظلم جو ہے جب تک کسی چیز کی آپ ضد کو نہیں جانتے، آپ اس چیز کو پہچان نہیں سکتے. تو عدل کی جو ضد ہے وہ ظلم ہے، اور ظلم کی اپوزٹ اور مخالف جو چیز ہے وہ عدل ہے. انسانی زندگی اور کائنات، پوری دنیا عدل کے اوپر قائم ہے. دو نقطوں کے درمیان ہے یہ زندگی، کہ یا تو عدل یا پھر ظلم. اور عدل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو ساری کی ساری کائنات بنائی، زمین و آسمان اور اس کے اندر مخلوقات، اور پھر دوسری ساری چیزیں، اور پھر انسان کا اپنا جسم اور باڈی، یہ ساری کی ساری عدل پہ قائم ہے. اگر یہ عدل نہ ہو، اس کائنات کے اندر بیلنس نہ ہو، کہکشاؤں میں اور یہ فضاؤں میں، یہ ہواؤں میں اور پانیوں میں، اور زمین و آسمان کے سسٹم اور نظام میں، اور پوری کائنات کے اندر اگر بیلنس نہ ہو اور عدل نہ ہو تو یہ زیر و زبر ہو جائے. لیکن یہ کمال حکمت کے تحت، الخالق اور مالک کی کمال عدل کے ساتھ یہ دنیا قائم ہے، لیکن عدل کے ساتھ. اسی طرح انسانی باڈی اور انسانی جسم ہے، انسان کے جسم کے اندر ایک دل پمپ کرتا ہے خون کو، لیکن جس شریان کو، جس ورید کو، جس رگ کو، مغز کو، دماغ کو، یعنی ناک کو، آنکھ کو، دانت کو، جتنا خون چاہیے اتنا ہی جاتا ہے، بیلنس ہے. اور روزانہ وہ جو ہے وہ چل رہا ہے انسانی زندگی میں، انسانی جسم میں وہ خون ویسے ہی پمپ ہوتا ہے جتنا جس کو ضرورت ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا سسٹم اور نظام ہے جو عدل کے اوپر قائم ہے. اور انسانی سوچ اور دماغ کو اگر دیکھیں تو پھر وہ ظلم پہ اتر آتا ہے. عدل کیا ہے؟ مثلا ہم اب دیکھیں کہ عدل جو ہے، جس طرح کہتے ہیں کہ وضع شیء فی محلے، کسی چیز کو اس کی اپنی صحیح جگہ پر رکھ دینے کا نام عدل ہے، وضع شیء فی محلے. اور ظلم کیا ہوا؟ وضع شیء فی غیر محلے. تو غیر محل کے مطلب، یعنی یہ ناک ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا، یہ اسی لیے اسی جگہ پہ مناسب تھا، یہ عدل ہے. آنکھیں دونوں سائڈوں پہ موجود ہیں، ایک دائیں ایک بائیں، ان کی جگہ یہی مناسب تھی، یہ عدل ہے. اسی طرح انسان کا منہ ہے، انسان کے کان ہیں، انسان کا جسم ہے، انسان کی باڈی ہے، انسان کے ہاتھ اور پاؤں ہیں، دوسرے اعضاء ہیں،
जो जहां फिट होना चाहिए था वो वहीं मौजूद है, ये अदल है। जुल्म ये होगा कि एक इंसान जो है वो नाक को कहे कि ये जगह इसकी सही नहीं है, दूसरी जगह लगाते हैं तो फिर देखें किस तरह इंसान मस्खरा लगता है, कार्टून लगता है, आंखें सही नहीं है, वो दूसरी जगह लगाना चाहता है तो लगा के देख ले वो कैसे कर सकता है। तो ये सारा सिस्टम निजामे जिंदगी और इंसानी अपनी बॉडी पूरी की पूरी अदल पे कायम है। अगर इंसान अदल पर चले तो दुनिया भी इसी की, आखिरत भी। लेकिन ये जब जुल्म पे आता है तो इसी नाक को किसी और जगह पर फिट कर दें तो जुल्म है, मुंह को किसी और जगह पर फिट करने की कोशिश करें तो जुल्म है, कानों को किसी दूसरी जगह फिट करने लगे तो जुल्म है। इसी तरह अल्लाह ताला के सारे कानूनी जिंदगी जो हैं वो अल्लाह ताला ने दिए हैं और फिर वो अदल के ऊपर कायम है। अगर हम उनके खिलाफ जाते हैं या उनको तब्दील करना चाहते हैं या फिर उसके ऊपर अमल नहीं करना चाहते तो फिर वो जुल्म है। चलो चाहे वो दिन के वो उसूल और जवाबित हों जिंदगी के, या रात के हों, चाहे वो जिंदगी के किसी भी जिंदगी के किसी भी लम्हे में वो उसूल और जवाबित और कानून जो अल्लाह ताला की तरफ से अदल पे कायम है उन पर अगर अमल नहीं करता इंसान तो फिर जुल्म करता है। यही फिर अल्लाह ताला ने इसी अदल को कायम करने और इसी के ऊपर इंसान से अमल कराने के लिए अंबिया भेजे, पैगंबर और नबी और रसूल भेजे, फिर कुरान भेजा इंसान के को अदल के ऊपर रखने के लिए कि अल्लाह ताला और तुम्हारे खालिक और मालिक ने एक जो सिस्टम और निजाम और जिंदगी जो बनाया तुम्हारे लिए लेकिन अदल के साथ। और ये बात याद रखें कि ये जिंदगी जो है ये इस्लाम और दीन जो है वो अदल पर मबनी है, अदल का दीन है, ना कि मसावात का। मसावात का दीन नहीं, बराबरी मसावात का दीन नहीं है, ये अदल का दीन है। यानी इस्लाम जो है ऐन अदल है, इसका एक एक मसला एक एक काम अदल पे है। क्या मतलब? मतलब ये कि औरत को जो हकूक मिले अदल है, मर्द को जो हकूक मिले वो अदल है, बच्चे को जो सारा कुछ मिला वो अदल है, जब वो बड़ा जवान लड़कपन जवानी सारा कुछ वो अदल है। यानी जो कुछ जिस मखलूक को जो कुछ मिला उसके हकूक और फराइज सारे के सारे अदल पर मबनी है। अब इंसान कहता है कि नहीं जी ये तो ठीक नहीं है, ये औरतों के जो हकूक हैं वो ऐसे होने चाहिए, मर्दों के ऐसे होने चाहिए, कानून इंसान के ऐसे होने चाहिए, शबो रोज ऐसे गुजारने चाहिए और इंसान को जो ऐसा रहना चाहिए वो कानून जवाबित जिंदगी के हम खुद बनाते हैं जी। आप बना लो, मसलन आपको मिसाल दूं, इंसान जो है वो खुद करने लगा, खालिक को छोड़ दिया, मालिक को अदल पे छोड़ दिया, जुल्म करने लगा। कैसे जुल्म? एक उसने जानवर पकड़ा जंगल से और घर के अंदर ले आया। अब देखें उसके जो घर की अपनी जिंदगी है सारी वो अदल पर मबनी नहीं, फितरत पर मबनी नहीं। एसी के अंदर उस जानवर को बिठाया, 2-3 हफ्तों के अंदर वो जानवर मर गया। क्या हुआ जी जानवर को? जानवर जी इसको फिजा रास नहीं आई। असल मसला ये था कि वो जब फितरत के हाथों में था, जब फितरत की परवरिश के अंदर मौजूद था, उसके अंदर तवानाई भी थी, कुव्वत भी थी, ताकत भी थी, हर चीज थी। जब इंसान के अपने हाथों में आया तो उसने फितरत से हटा लिया, अपनी करने की कोशिश की, जानवर मर गया। इसी तरह इंसानों को देखें, गिजाओं के ऊपर इंसानों ने हमला किया कि ये गिजाएं अच्छी नहीं है, ये अच्छी हैं, और वो सारी आज की वो गिजाएं जो इंसान इस्तेमाल कर रहा है और मसनू गिजाएं हैं और वो सारी की सारी जुल्म पर मबनी, क्योंकि फितरत की बिल्कुल हट के एक गिजाएं बनाई जो फितरत जो पहले ही गिजाएं और फितरी गिजाएं मौजूद थी वो इंसान को ताकत तवानाई और कुव्वत और सारा कुछ। लेकिन आज के देखें कि किस तरह, इसी तरह हर फील्ड को देखते चले जाएं, इल्म को देखें, तालीम को देखें, तरबियत को देखें और फिर इंटरटेनमेंट को, हर एक चीज को देखते चले जाएं तो इंसान जिंदगी में जब उसने अपनी मनमानी करने शुरू की तो जुल्म पर मबनी उसकी जिंदगी है, अदल को उसने छोड़ दिया। अब इस पसे मंजर को आप जहन में रखें और फिर आप आ जाएं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने काफरों के आमाल की मिसाल बयान की है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, औ का ज़ुलुमातिन फी बहरिन लुज्जिन यख्शाहु मौज। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं उनके आमाल या तो जुल्म पर मबनी। अब यहाँ लफ्ज यानी ज़ुलुमात अल्लाह ताला ने, ये जमा का लफ्ज है, वहद नहीं। अब ज़ुलुमात किस तरह? उसकी सारी जिंदगी, उसका अकीदा, उसकी सोच और उसके शबो रोज की जिंदगी
एक जिहालत और एक खालिक को ना मानना, और फिर एक ख्वाहिशात और आरजू और तमन्नाओं की भरमार और अपनी मर्जी, ये देख के जहालत और जुल्म पर जुल्म, जुल्म पर जुल्म, और फितरत को उसने दबा दिया। कितनी जुल्म की जो जिंदगी अंधेर नगरी जो है इसके अंदर पैदा हो गई। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औ का जुलमात, अंधेर नगरी, हर तरफ अंधेर है, यानी कानों से सुनता, आंखों से देखता, जुबान से बोलता, लेलो नहार जो काम सारे करता, वो जुल्म पर मबनी, इतनी जुल्म करते करते अंधेर नगरी उसकी जिंदगी हो गई। अब फिर क्या हुआ, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता, देखो एक अंधेरा वो देखो कि जुल्मात जुल्मात अंधेरे अंधेरे। फिर अल्लाह ताला ने मिसाल बयान इरशाद फरमाई कि समंदर के अंदर एक गहरा समंदर हो, फी बहर लुजी यक्षा हो मौज, एक गहरा समंदर हो और फिर उसको मौज ने घेरा हुआ हो, मिन फौक ही मौज उसके ऊपर मौज हो, मिन फौक के हिसाब उसके ऊपर एक बादल काला सिया, इन सारी अंधेरों में, इन सारे अंधेरों के अंदर जो है एक बंदा खड़ा है समंदर की गहराई के अंदर, फिर मौजें हैं, फिर पानी है, फिर ऊपर जो है उसके सारा काला सिया बादल है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, ऐसी कैफियत में, ऐसी हालत में अगर इंसान अपना हाथ इदा अखराजा यादा हो, यानी इस तरह अपना हाथ को देखना चाहे, इदा अखराजा यादा हो लम यकद यराहा, उसको अपना हाथ भी नजर नहीं आएगा। देखिए आप इस बात को समझें कि इतनी अंधेर नगरी में इंसान सीधा रास्ता तलाश करे तो कैसे, खालिक के बगैर उसको कैसे सीधा रास्ता मिल सकता है, खालिक के बगैर, क्योंकि ये मखलूक है ना, मखलूक है। अगर ये दावा करता कि मैं खालिक हूं तब और बात थी, मखलूक है, जब मखलूक है तो फिर खालिक के बगैर इसको अदल सिखा कौन सकता है। इंसान अपने उसूल साबते जब बनाता है या तो ऊपर चला जाता है, फितरत से भी ऊपर, बगावत से भी ऊपर चला जाता है, या फिर नीचे आता है तो फिर असफल साफिलीन बन जाता है। वो जो मयाना रवि है, वो जो बैलेंस है जिंदगी का, मिजाज का, सोच का, वो नहीं रहता है। ये सिर्फ यानी खालिक की कुदरत और ताकतें हैं कि हर एक चीज के अंदर बैलेंस है, अदल है, हर एक चीज। जिस तरह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, देखो मेरे आसमानों की तरफ देखो, सूरह मुल्क में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, आलमिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, क्या उसमें तुमको फुतूर देखते हो या कोई कसूर देखते हो, आसमानों सातों आसमानों को देखो, फरजिल बसर कर्रतैन, तुम बार बार देखो उसको और देखो कि उसमें कोई कसूर, कोई फतूर, कहीं कोई अनबैलेंस चीज, कोई अदम तवाजुन हो किसी चीज के अंदर। अपने जिस्म पे गौर करो, दूसरी मखलूकात के ऊपर गौर करो, जब तुम्हें पता चलता है कि किसी चीज के अंदर यानी कोई ना कोई कसूर है ना कोई फतूर है, तो फिर मान लो कि ये जिंदगी खालिक और मालिक की है, वही इस दुनिया का खालिक और मालिक भी है, वो इंसान का भी खालिक और मालिक भी है, तो फिर इंसान को मानना चाहिए कि वही हमारा माबूद बरहक भी है। कि जब ऐसी चीज है कि किसी चीज दुनिया के अंदर ना कोई कसूर नजर आता है ना उसके अंदर कोई फतूर नजर आता है, हर एक चीज बैलेंस, जिसको जितना गर्मी चाहिए, जितनी सर्दी चाहिए, जितना पानी चाहिए, जितना खून चाहिए, जितनी खुराक चाहिए, जितनी जो कुछ चाहिए उतनी मिकदार के अंदर ही जा रही है। लेकिन इंसान अगर जब करता है तो कहीं ज्यादती हो जाती है, कहीं कमी हो जाती है, कभी इस स्ट्रीम पे चला जाता है, कभी इस स्ट्रीम पे, इसमें बैलेंस नहीं रहता है, तो फिर ये जिंदगी इस्लाम की जो जिंदगी है वो अदल पे कायम है और मुतवाजन है, इसमें तवाजुन है। तो इंसान को समझना चाहिए वही हमारा खालिक और मालिक है। ये बात याद रखें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का दावा है शुरू में कुरान के इब्तिदा के अंदर सूरह बकरा में, या अय्युहन नास उबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ए इंसानों मैं ही तुम्हारा खालिक, मैं ही तुम्हारा मालिक, और दुनिया जहान की जो नेमतें तुम्हें चाहिए वह मेरे पास हैं। किसी काफिर ने इब्तिदाए कायनात से लेकर क़यामत तक कोई भी इंसान और मखलूक ऐसी नहीं गुजरी जिसने ये दावा किया हो कि मैंने ज़मीन आसमान को पैदा किया, ये मखलूक मैंने पैदा की, कभी किसी ने नहीं दावा किया। ये अल्लाह ताला ने दावा किया, ये मखलूक भी मेरी, ये कायनात भी मेरी, ये सारी, जब इसमें देखो किसी किस्म का किसी कोई नक्स और ऐब तुम्हें मालूम नहीं होता है, नज़र नहीं आता, तो समझ लो कि वो खालिक अपनी रबूबियत में, अपनी उलूहियत में, अपने अस्माओ सिफात में, अपनी कुदरत में
और अपने खालिक और मालिक होने में अकेला और वाहिद है, वो वहदहु ला शरीक है। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।